एक छोटे से शहर में टॉमी नाम का कुत्ता रहता था। लेकिन टॉमी बाकी कुत्तों से अलग था। वो इंसानों की तरह चलता, हंसता, यहां तक कि मोबाइल चलाना भी जानता था। एक दिन टॉमी अपने मालिक राजू के साथ बाजार गया। राजू सब्जी खरीद रहा था और टॉमी चुपचाप एक मोबाइल दुकान में चला गया। दुकानदार हैरान होकर बोला, अरे कुत्ता बोल रहा है। टॉमी बोला, हाँ भाई, मुझे नया मोबाइल चाहिए इंस्टाग्राम चलाने के लिए। पूरा बाजार हंसी से फट पड़ा। फिर टॉमी ने ऑटो रिक्शा बुलाया, सीट पर बैठा और बोला, चलो भाई घर चलो, मैं ऑनलाइन क्लास में लेट हो जाऊंगा। राजू ने सिर पकड़ लिया। अब तो मेरा कुत्ता मुझसे भी ज्यादा समझदार हो गया।